हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप ये जो वीडियो देख रहे हैं वो हमारे बिल्डिंग से टेरेस से व्यू दिया है। ये अभी जो दिख रहे हो वो जीवदानी मंदिर है। और अब आपको मैं विरार का व्यू दिखाता हूँ। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत जगह है। पहाड़ भी है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें भी हैं। ये देखो, ये नॉर्मल रोड है हमारा यहाँ का। देखो, थोड़ी ग्रीनरी भी है जो बॉम्बे में आजकल कम दिखाई देती है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग के साथ।